जय श्री महाकाल। कई लोगों के घर में भूत प्रेत निवास करते हैं और उनके घर के रहने वाले सदस्यों के ऊपर किसी न किसी भी प्रकार से संकट आते रहते हैं, आवाज़ें आती रहती हैं। घर के छत के ऊपर से किसी के चलने की आवाज़ आना या किसी के कूदने की आवाज़ आना, बुरे सपन आना, किसी को अचानक एक्सीडेंट हो जाना या ऐसे संकट बन जाना जिससे प्राण का भय हो जाता है। ऐसे ही पूछे हुए हैं जो भूत प्रेत हैं और जिनके घर में ये प्रेत बाधा आती है, तो एक चीज़ आप क्लियर यहाँ आप लोग समझ लो, क्योंकि जब भी कोई शैतानी भूत प्रेत बाधा, जिन्न बाधा या कोई देवी देवताओं का प्रकोप होता है, तो उसमें सबसे अधिक ध्यान देने वाली जो बात होती है, उसमें यह ध्यान रखें कि ये देवी देवता खुद बहुत कम ही लोगों को सताते हैं। लगभग 100 में 5% ऐसे होते हैं जिनके घर के देवी देवता सताते हैं। अन्यथा 95% बाहर के ही लोग तंत्र मंत्र द्वारा परेशान करते हैं। वो कैसे करते हैं? किसी से आपकी अनबन हो गई, कोई आपका शत्रु बन गया, किसी से झगड़ा हो गया, थोड़ी सी तू मैं हो गई, अगर उसके पकड़ में कांटेक्ट में कोई तंत्र मंत्र या कोई पुजारी जैसा है जो ये चीज़ जानता हो, जो कर देता हो सफलतापूर्वक, उससे ये करा देंगे। अगर कोई नहीं किसी से शत्रुता होगी तो आपके अपने पास पड़ोस परिवार रिश्तेदार अन्य लोग जो आपसे किसी न किसी बातों से जलते हैं, वे द्वेष रखते हैं, तो यह भी इन क्रियाओं को अंजाम देने में पीछे थोड़ा भी नहीं हटते और ये आपके साथ भी मिले रहते हैं और आपके पीछे ये आपका गर्दन भी काटते रहते हैं। ऐसे लोग बहुत ही शातिर लोग होते हैं। और अब आती है दूसरी बात जो आप लोगों का अधिकतर प्रश्न होता है कि हम दर दर की ठोकरें खाते हैं और हम ठीक नहीं हो पाते। इस प्रश्नों का उत्तर आप लोगों ने बहुत अच्छा पूछा है और आप लोगों को यह पता होना चाहिए कि आपके ऊपर जो भूत है, क्योंकि जो भूत प्रेत में इन्वॉल्व नहीं है, इन्वॉल्व का मतलब जो इन साधनाओं को नहीं करता है, जो रातों को बाहर जंगल पहाड़ अन्य इलाकों में जप नहीं करता और पूरी तरीके से इनसे जुड़ा हुआ नहीं, ये गलती से इन भूत प्रेतों के चंगुल में फंसा दिया गया है या किसी का ये चाल हो सकता है उसको फंसाने के लिए। अब वो दर दर की ठोकरें खाता है, उनका मानना होता है कि हम बड़े बड़े स्थान पे जाते हैं। तो देखो, बड़े बड़े नाम रखने से बड़े बड़े स्थान नहीं हो जाते, उसके काम होने चाहिए। कारण यही होता है कि जो आपके ऊपर प्रेत है, जब आप बहुत जगह जाते हो तो ऐसा नहीं कि जो अपने आप को घोषित कर लिया है कि हाँ ये फलाना तांत्रिक ही, ये ठिकाना तांत्रिक है, ये दुनिया भर का जो महाराज ही है या जो भी अपना नाम रखा है, तो इसका मतलब किसी को नाम रखने से शक्तियाँ नहीं मिलती हैं। इस बात को आप समझ जाए। किसी को पहनावा पहनने से शक्तियाँ नहीं मिलती, किसी को उस प्रकार से विकराल रूप धारण करने से नहीं मिलता। वो होती है उसने कितने श्रद्धा भक्ति पूर्वक उस देवी या देवताओं को प्रसन्न कर रखा है। और जब कृपा नहीं होती तो खाली में टोटके करने से कुछ नहीं जाते, सब टोटके करने से नहीं जा सकते। इस बात का याद रखना। टोटके से वही जाती है जो सड़ियाँ, जो किसी आपने कई बार ऐसा भी होता है कि आप कहीं रास्ता चलते हुए, कहीं इधर उधर जाते हुए आपने गलती से ना जान में आपने कहीं पेशाब कर दिया या कहीं थूक दिया या कहीं आपने ऐसी काम कर दिया जिससे वो शक्तियाँ वहाँ जो उनका निवास स्थान है, जिनका
कोई स्थान नहीं बना है, उस कारण से ज्ञात नहीं होता है, और वहाँ उनको पेशाब कर दो या अन्य एक्टिविटी कर दो जो उन्हें खराब लगे, तो वो आपके पीछे पड़ जाती हैं। ऐसा कई बार हो चुका है, मैं कोई अंदाजी ऐसे नहीं बता रहा हूँ, ऐसी चीज़ें मैंने अनगिनत लोगों को देखी है और ठीक भी की है। ऐसी चीज़ें बहुत ही सरलतापूर्वक चली जाती हैं, जैसे वो पकड़ ली हैं, कभी कभी ये ऊपर भी आ जाती हैं बिना बुलाए, कभी कभी इनको बुलाना पड़ता है, कभी कभी शक्तियों का सहारा लेना पड़ता है, अपनी जो सिद्ध की हुई शक्तियाँ हैं उनका सहारा लेना पड़ता है। जब आ जाती हैं तो वो बता देती हैं सीधा सीधा कि हमने इसको क्यों पकड़ा, इसने हमारे स्थान पे पेशाब कर दिया, ऐसा कर दिया, गंदगी कर दिया। तो आप एक ही वर्ड उसमें माफ़ी मंगवा लोगे कि हाँ ये बेचारा अनजान था, इसको माफ़ कर दो। ऐसे उसको बोल देते हैं कि भाई ये बेचारा लड़का है, ये नहीं जानता है, बेचारा अंधा आदमी है, कहाँ जाने का आपका स्थान कहाँ है, अब इसे ये नहीं करेगा, अब से इसे पता हो गया, इसे छोड़ दो। तो बदले में क्या करते हैं, वो उनका जो पूजा होता है, कोई लड्डू लेता है, कोई दारू लेता है, कोई मुर्गा लेता है, क्योंकि अधिकतर क्या होता है, ये कहीं ना कहीं प्रेत आत्माएं ही मरी होती हैं, आदमी ही मरे होते हैं जो प्रेत आत्माएं बन जाती हैं, तो अधूरी इच्छा लेके मरे होते हैं, तो वो शराब, मुर्गा या अन्य चीज़ों की मांग कर सकते हैं। अब उनको आप अगर दे दिए, अगर देने में सक्षम है तो दे दिए, नहीं देने में सक्षम है तो हाथ पैर जोड़िए, अगर मान जाते हैं तो फिर चले जाएंगे, फिर उनको दोबारा परेशान नहीं करते हैं, फिर नहीं आते हैं। अब आती हैं जब किसी की लगाई हुई शक्तियाँ, तंत्र विद्या द्वारा किसी के ऊपर भेजी हुई शक्तियाँ, यही जो यहाँ से जो शुरू होता है ना, यही सबसे बड़ा दिक्कत का कार्य सिद्ध होता है। ये होता है जब भी कोई किसी के ऊपर शक्तियों का प्रयोग करता है परेशान करने के लिए, तो जाहिर सी बात है वो कदापि नहीं चाहेगा कि सामने वाला व्यक्ति ठीक हो। तब उसमें वचनबद्ध की जाते हैं कि जाइए इसका सर्वनाश कर दीजिए, मार दीजिए, या जिस प्रकार से कई वचन होते हैं। मैं आप लोगों को सिर्फ समझाने के तरीके से ही बता रहा हूँ, जिससे आप लोगों का ज्ञान में वृद्धि हो सके और समझ सको, और जो इन सबसे दुखी है वो सही कदम उठा के ही कर सके। अन्यथा सदैव आपके समक्ष ऐसे 4-10 लोग पड़े होते हैं जो सदैव लूटने खाने के लिए तत्पर रहते हैं। तो ये जब आ जाती हैं तब इन्हें एक ही होता है, ये पहले प्रेम से बहुत ही कम केसों में देखा गया है जो प्रेम से मान जाती हैं, और मान जाती हैं, हमने भी मनाया है, पर मानने के बाद वो छोड़ के चली भी जाती हैं, वापस से वह व्यक्ति कर देता है। इनमें अधिकतर एक ही सल्यूशन होता है कि अपनी सिद्धियों का बल दिखाना, अगर है तभी दिखा सकते हो, बाकी बातों से बल नहीं दिखाया जा सकता। क्योंकि कहते नहीं, जो लात से मानता हो ना, उसे बात की भाषा कभी नहीं समझ में आती, क्योंकि वो समझेगा नहीं। जैसे कहते नहीं कि जैसे केला काटने पे ही फल देता है ना, वैसे नीच दंड देने से ही झुकता है, यही नियम है। उसी प्रकार से इन सब को अपनी अगर उनसे बलिष्ठ शक्तियां हैं तो उनको कैद कर लिया जाता है। मैंने ऐसे अनेकों बार किया है कि जब कोई प्रेम से ना माने तो उसे कैद कर लो, 1 शक्तियां लगाओ, 2 शक्तियां लगाओ, 4 लगाओ, 10 लगा दो, पर उसको कैद कर लो। बस सामने वाला उनकी पूजा भोग जो लगता है वो देने में सक्षम होना चाहिए। अगर कोई भी व्यक्ति पूजा देने में सक्षम ही नहीं है, जैसे मान लो मैंने अपनी 4-6 शक्तियों को अगर लगाया और जिसके प्रति ठीक करने के लगाया, अगर वो पूजा देने में सक्षम नहीं होता है तो हम सब भी अपना पैर पीछे खींच लेते हैं। क्यों? क्योंकि हम लोग भी इंसान है, सामने वाला इंसान है, तो मदद तो हम भी करना चाहते हैं, पर अगर उसके पास कुछ नहीं है तो हम एक निश्चित सीमा तक ही मदद कर पाते हैं, इसके आगे नहीं कर पाते हैं। क्योंकि कुछ शक्तियाँ ऐसी होती हैं जो आप जब उन्हें सिद्ध करते हो तभी वो पूजा जो उनके लगते हैं वो वचनबद्ध होती हैं, और उनके पूजा का थोड़ा सा महंगे आ जाते हैं। तो इस कारण से कोई भी व्यक्ति हो वो अपने पैर को पीछे खींच लेता है कि नहीं, इतना नहीं कर पाएंगे। अगर ये नहीं कर पाता है तो आप किसी और को देख सकते हो जो आपको सस्ते में या फ्री में करके देता हो। और अब यही कारण फंसती है कि जब व्यक्ति इन सब के चक्करों में या कोई लूट भी लेता है,
पर कारण होता है उनके पास शक्तियां ना होना। अधिकतर शक्तियां जो मेन इन्वॉल्व होती हैं वो कई पीढ़ियों से आती हैं, कई पीढ़ियों से आती हैं। वो शक्तियां कई पीढ़ियों से चली आती हैं, उनका स्मरण करते ही वो कार्य को कर देती हैं। कुछ शक्तियां सिद्ध की जाती है जो अपनी शक्तियों में वृद्धि की जाती है, पर ये शक्तियां कभी कभी आनाकानी कर भी सकती हैं, पर जो पूजित शक्तियां हैं वो नहीं करती हैं। और आजकल के अधिक लोगों को आप देखोगे कि वो 2 साल बाद तो बिल्कुल नॉर्मल देखेंगे, तो तीसरे साल में वो अपने आप को तुरंत ही तांत्रिक घोषित कर देंगे कि हम फलाना तांत्रिक बन गए हैं। अब व्यक्ति बताइए, ऐसे लोगों के पास जो जाएगा वो लूटेगा तो लूटेगा, दुखी भी होगा। ऐसे लोग अलग अलग तरीके से शोषण भी करेंगे, कभी इसके नाम पे, कभी उसके नाम पे, कभी अगर कोई ना मिला तो पूजा के नाम पे, ऐसे ही फिर चलता रहता है। यही आप लोगों के दुख का कारण होता है, जो आप लोग दर दर की ठोकरें खाते हो। कहते नहीं कि अगर हमारा शरीर किसी भी प्रकार का रोगी अगर हो जाता है तो हम किसी डॉक्टर के पास जाते हैं, तो हमारा पैसा अगर लग भी जाए तो हमें उसकी टेंशन परवाह नहीं होती, पर हम ठीक हो जाए। हम अगर ठीक हो जाते हैं तो अगर हमारा पैसा लग भी जाता है ना, तो हमें उसकी परवाह नहीं होती है कि चलो हमारा पैसा लगा कोई बात नहीं, पर हम ठीक हो गए हैं, हमें राहत हो गई है। अगर बताइए पैसा भी लगे और किसी भी प्रकार की राहत ही ना हो तो। और कई केसों में ऐसा देखा हो गया है कि जिसके पास भूत ना हो वो जितने लोगों के पास गया, पता नहीं, मैं सोचता हूँ जब मेरे पास आते हैं, जब मैं देखता हूँ तो बोलते हैं कि इसको भूत नहीं है, इसको शारीरिक कष्ट हैं, ये अपना दवा कराए, डॉक्टर को दिखाए। वो शक्तियाँ जो मैंने सिद्ध की वो साफ बता देती हैं कि इसको कोई ऊपरी बाधा नहीं, जो निकाल दे वो निकाल दे, मैं शर्त हार जाऊंगा। पर अगर वो लोगों के पास जाता है तो वो भूत निकाल ही देते हैं। क्यों निकाल देते हैं? क्योंकि अगर तुम्हें बोल देंगे कि तुम्हें भूत नहीं है तो तुम्हें वो लूटेंगे कैसे। मैं देखो साफ बोलता हूँ, जो सही है वो सही है, क्योंकि कई बार ऐसे लूट के जब मेरे पास आते हैं तो वो पहले ही बोल देते हैं कि महाराज जी मुझे किसी ने भूत कर रखा, आपसे बिना बताए किसी ने मुझे भूत कर रखा है, आप उसे ठीक कर दीजिए। सीधा बोल देते हैं। क्यों? क्योंकि वो लोगों को दिखा के ये जान जाते हैं कि हाँ हमें किसी ने कर रखा है। तो ऐसे नेगेटिव थॉट माइंड में ना पालें। ये बताने वाले भी धूर्त होते हैं, ये बिल्कुल ही शक्तियों के, इन्हें ही पाखंड कहते, इन्हीं ऐसे ही लोगों को पाखंड कहते हैं जो उनको खुद भी समझ में ना आए, बस लोगों को मनमाना ज्ञान देते रहो। कोई कुछ नहीं, पता ही नहीं है उसका हाथ कहाँ है, पैर कहाँ है, सिर कहाँ है, शरीर कहाँ है, धड़ कहाँ है, कान कहाँ है, मुंह कहाँ है, बस फेंकते रहो। यही कारण होता है कि लोगों का भटक जाना। अब जब मैंने अपनी शक्तियों से जांचा तो पता चला कि भूत ही नहीं है, इसे न भूत है, न इसके घर के देवी देवता, न किसी ने कर रखा है, न पकड़ रखा है। इसकी शारीरिक समस्या होती है। देखो कई बार हमारी खुद की शारीरिक समस्या होती है जो जल्दी ठीक नहीं होती है। सबको भूत ही नहीं पकड़ लेते, बेचारे भूत बदनाम है, उनका नाम डाल दो। जब उनको देखा गया तो पता चला कि इनको भूत नहीं है, खामखा ये 6-7 सालों से ये अपने सारे पैसे ओझा तांत्रिकों में बर्बाद कर रहे हैं। और ठीक 1% का नहीं, सब लोग भूत बताएं, सब लोग भूत बताएं। और 10 लोगों के पास जाओ तो 10 लोग अलग अलग तरीके से। पर ये मैं मानता हूँ कि जो ठीक कर दे उसी को मानो। अगर किसी ने बता दिया कि अगर हमारे ओर जो चलता है कि अगर आपको मैंने बता दिया कि दूसरों ने बता तुम्हें जिन्न है, जिन्नात है, परी है, चुड़ैल है, जो बता दिया है। अगर मैंने बता दिया कि तुम्हें चुड़ैल है और मैं उसी चुड़ैल के बताने पर मैं तुम्हें आराम दे दिया, ठीक कर दिया, तो तुम चुड़ैल ही मानोगे, क्योंकि ठीक तो मैंने किया है चुड़ैल ही बता के। तो जिन्न जिन्नादों वाली बात झूठ थी। यही सत्य है। सत्य वो है जिससे आपको राहत मिल जाए, उसे आप सत्य मान लो। और राहत ना मिले तो ये आप अपने माइंड में मत लेके चलिए कि हमें ये है। अब ये व्यक्ति ऐसे ही खुद ही दुखी हो गया, अलग अलग तरीके से सपने आने लगे भूतों के। क्योंकि हमारा भी माइंड क्या होता है, जब हम भूतों को अधिक याद करते हैं तो कभी कभी हमारा अवचेतन मन भी उसी मार्ग पे चल पड़ता है, तो हमें ऐसी चीज़ें दिखा देता है, तो हम और पक्का मान लेते हैं कि हाँ क्लियर भूत ही है। तो हमारा माइंड और
वैसे थॉट बनाने लगता है। अब देखो उस व्यक्ति का, जब मैंने कहा तुम्हें भूत नहीं है तो पहले तो काफ़ी बहसबाजी किया, नहीं महाराज जी आप थोड़ा सा और अच्छे से देखिए। मतलब वो मुझे यह रियलाइज करने की कोशिश कर रहा था कि आप कैसे भी देखिए लेकिन भूत निकालिए, भूत निकालिए। अब सोचिए कि जो मरीज ओझाओं ने, महाराज बाबाओं ने इस तरीके की माइंड को कर रखा है, जो भूत ना भी हो तब भी तुम बताओ। मैंने बोला भाई तुम्हें भूत नहीं है, कि तुम्हें भूत है तुम लिख के मुझसे ले लो, कोई भी भूत निकाल दे मेरे पास लेके आओ। अगर भूत निकाल रहा है तो ठीक क्यों नहीं कर रहा है। मैं भी थोड़ा सा कड़े लहजों में जब बात किया तो थोड़ा शांत हुआ। मैंने कहा तुम आंख मूंद के मैं तुम्हें बोल रहा हूँ, तुम वही करो, तुम्हें जिंदा रहना है तो, नहीं मरना है तो तुम्हारी मर्जी। तो उसने माना। मैंने कहा कि तुम आंख मूंद के दवा कराओ, और वो दवा करा। 1 महीने के बाद उसके शरीर में राहत होना शुरू हो गया। 3 महीने तक दवा चले, बिल्कुल आदमी ठीक हो गया। अब एक दिन तो मेरी इससे बात हुई लगभग 5-6 महीने बाद, तो मैंने बोला अरे बताइए क्या हुआ। बोले रे ठीक हो गए, नहीं तो ये लोग तो मुझे बर्बाद कर डाले थे, ओझा तांत्रिक के चक्कर में मैं बर्बाद हो गया था। तो देखो ये होता है कि जो शक्तियों को सही पूजो, और जो व्यक्ति के है अपने सही से जांच लो, समझ लो, और उसे बता दो क्लियर कि हाँ तुम्हें ये, क्योंकि उसी लिए वो आया हुआ है इलाज के लिए, तो उसे बता दो। और यही कारण होता है कि आप लोगों का ना ठीक हो पाना, अलग अलग चीज़ों पे अलग अलग, हाँ भाई इनके पास जाना, उनके क्यों, क्योंकि उनकी चमक दमक देख के ऐसा व्यक्ति क्या होता है ना, चमक दमक में एक कहावत होती है ना कि जब सुंदरता का लोभी किसी के मुख के सौंदर्य पे मुग्ध हो जाता है तो वो उसके चरित्र को जानने का प्रयास नहीं करता है। उसी प्रकार जब कोई किसी के आप देख के उसके पहनावे में, अन्य चीज़ों में आप खो जाते हो ना, तो उसके अन्य चीज़ों को आप इग्नोर कर देते हो, जानने का प्रयास नहीं कर देते। मैंने देखा हुआ कि अभी मैं वीडियो कर रहा हूँ, अब की बात बता रहा हूँ कि लोग मुझे किसी से जब प्रेम करते हैं और वो लड़की किसी और के चाहने लगती है, बड़ी विडम्बना भी है कि लड़का किसी और पे मरे और लड़की किसी और पे मरे, और ये बेचारे रिकॉर्डिंग कर करके और बिल्कुल रो रो के आंसू चुआ चुआ के वीडियो भेजते हैं कि मैं उसकी बिना मर जाऊंगा। अब बताइए कि जो देखेगा, मान लो जो प्रेम जाल में फंसा हुआ है वो तो उससे अधिक देख ही नहीं पा रहा है, पर जो प्रेम जाल में नहीं फंसा हुआ है वो तो देख पाएगा। कैसा लगेगा कि आप बताइए, जिसके लिए मर रहा है ये किसी और के लिए मर रही है, और पता नहीं जिसके लिए वो लड़की मर रही वो पता नहीं किसी और के लिए मर रहा होगा, फिर वो भी किसी और के लिए मर रही होगी। तो मैंने सोचा बाप रे, ये अजब ये बड़ा विडम्बना है। और वो लड़की से भाव नहीं दे रही, ये उसके लिए मर रहा है और रो रहा है बेचारा। बताइए ऐसे लोग जो बिल्कुल मन से टूट गए हों, रो रहे हों, ऐसे लोगों का शोषण होगा कि नहीं होगा। महाराज बोलेंगे हाँ वशीकरण ऐसे कर देंगे, वशीकरण ऐसे कर देंगे, वशीकरण 24 घंटे में 12 घंटे में वशीकरण होता है, पर इतना आसान नहीं होता है। वशीकरण की शक्तियाँ भी होनी चाहिए, अलग अलग शक्तियाँ होती हैं। जैसे मान लो देखो है इंसान ही, पुलिस का काम कुछ और है, आर्मी का काम कुछ और है, जो बॉर्डर पे खड़ी होती है सब, हम सब आम आदमी हैं, उनका काम कुछ और होता है। वैसे आप समझ लीजिए कि जो जिस पोस्ट पे हैं उसका काम अलग है। देवी सब एक ही, लेकिन देवियों ने भिन्न रूप धारण क्यों किया है, देवताओं ने भिन्न रूप धारण क्यों किया है। आप माता पार्वती के ही रूप को देख लीजिए, 51-52 शक्तिपीठों में क्यों विभाजित हुई। देवी काली 10 महाविद्याओं में और क्यों विभाजित हुए। देवी काली के सहस्त्र नाम, 1000 नाम हैं। आप उसी से समझ लीजिए कि आप तो बस माता काली जानते हो, पर उनके 1000 सहस्त्र नाम स्तोत्र होते हैं। आप उसी से आप समझ लीजिए कि देवी काली का 1000 नाम है। उन सब नामों में से किसी नाम को पूजोगे आप, देवी काली को ही पूजेंगे। काली सहस्त्र नाम स्तोत्र 1000 नाम हैं। तो आप समझ जाइए, दिमाग का इस्तेमाल करिए। अगर इन सब का इस्तेमाल करेंगे तो कोई भी व्यक्ति आपको अन्य चीज़ों में बेवकूफ़ नहीं बना पाएगा। यह आप लोग बात समझ लीजिए। बाकी आप लोग समझ गए होंगे कारण क्या है। इससे बहुत कारण होते हैं, पर एक वीडियो में बताना संभव नहीं होगा।
बाकी आप लोगों की जानकारी कैसी लगी कमेंट में हमें अवश्य बताएं, जिससे आगे का भी जानकारी आप लोगों को दे सके। और आप लोगों की जो आंखें बंद हो चुकी हैं, आप लोगों को जो लाठी कोई पकड़ा के जिधर लेके जाए उधर जा रहे हो, आंख मूंद के, आंख खोल के, जब नेत्र हैं तो उसे खोल के चलिए और दृष्टि देखते चलिए, नेत्र मूंद के ना चलिए। बाकी आप लोग खुद ही समझदार हैं। जय श्री महाकाल।